हेलो दोस्तों, मेरे चैनल धीरज पोरवाल एंड फैमिली जंगल मेडी केयर में आपका एक बार पुनः स्वागत है। दोस्तों, एक नई जानकारी के साथ मैं आपको दिखाता हूँ लवेड़े का पेड़। लवेड़ा जिसको लिसोड़ा भी बोलते हैं, और ये पेड़ किस तरह का होता है और इस पर फल किस तरह का आता है तो मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों, ये लवेड़ा बहुत ही आयुर्वेदिक औषधि युक्त फल है और इसका अचार भी डाला जाता है। तो दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ कि लवेड़ा किस तरह का होता है और इसके क्या औषधीय गुण हैं। देखिए दोस्तों, मैं जूम करके आपको दिखा रहा हूँ। इस पर ये लवेड़े के फल लगे हुए हैं और ये बहुत ही अच्छा औषधि युक्त फल होता है। तो कोशिश में दोस्तों, काफ़ी ऊंचा पेड़ है ये लवेड़ा। अभी मेरा इस पर हाथ नहीं पहुंच पा रहा है। ये देखिए दोस्तों, ये लवेड़ा लगा हुआ है इस पर, और अभी इसमें काफ़ी टूट भी चुके हैं क्योंकि इस टाइम मौसम है लवेड़े के अचार का। तो लोग लवेड़े के अचार के लिए इसको प्रयोग में लाते हैं। तो दोस्तों, ये बहुत ही औषधीय गुण रखता है। मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, काफ़ी ऊंचा वृक्ष होने की वजह से थोड़ा मैं इस नज़दीक नहीं जा पा रहा हूं, और कोशिश में हूं कि मैं अपने हाथ में पकड़ करके इसको दिखाऊं फल को कि इसका फल किस तरह का होता है। तो दोस्तों, लवेड़े के बारे में आपको मैं विस्तार से बताता हूं कि लवेड़ा किस तरह से औषधीय गुण रखता है। दोस्तों, लवेड़े को वनस्पति नाम में सेबेस्टन कहते हैं। इसका हिंदी नाम लिसोड़ा, लवेड़ा और इसका फल उपयोग में आता है। इसके फल के साथ साथ इसका छाल और पत्र एवं बीज भी उपयोग में आते हैं। तो दोस्तों, यह मध्यम कद का 40-50 फुट ऊंचा वृक्ष होता है। शाखाएं अनियमित टेढ़ी मेढ़ी होती हैं। पत्र तिरछे एवं खुरदुरे। पुष्प श्वेत वर्णी। फल पीला भूरा, पकने पर गुलाबी होते हैं और कच्चे पर ये हरा होता है। तो दोस्तों, मैंने आपको फल भी दिखाया इसका कि फल इसका किस तरह का होता है। इसका स्वाद तिक्त होता है। दोस्तों, इसके गुण में फल शीतल, ग्राही, कृमिघ्न, विषग्न, कफ निष्कारक। ये दोस्तों, खांसी के लिए बहुत ही उत्तम औषधि है लवेड़ा। जितने सिरप होते हैं उसमें लिसोड़े का भी प्रयोग किया जाता है। इसकी छाल का उपयोग जीर्ण स्वर कुपचन में लाभदायक। इसके फल मूत्रदाह एवं अतिसार में प्रयोग में काम आते हैं। इसके बीज पीसकर इसका लेप दद्रु यानी दांत पर लगाने से लाभ होता है। दंतशूल में इसकी छाल क्वाथ बनाकर इसका कुल्ला करने से लाभ होता है। इसके फलों को सुखाकर चूर्ण बनाकर मिश्री के पाक में लड्डू बनाकर सेवन करने से बल प्राप्त होता है। कमर में शक्ति आती है। दोस्तों, जिन लोगों को कमर का दर्द रहता है, कमजोरी की शिकायत है, तो इसका लड्डू बना करके प्रयोग करने से कमर दर्द और कमजोरी की समस्या दूर हो जाती है। बच्चे को जन्म देने के बाद प्रसूता को यह लड्डू खिलाने से शरीर में कमजोरी दूर हो जाती है। लिसोड़ा का अचार डाला जाता है। इसे खाने के साथ लेने से खाने का स्वाद भी बनता है और खाना हजम भी होता है। तो दोस्तों, मैंने आपको लिसोड़े के बारे में, लवेड़े के बारे में जानकारी दी। आपकी तरफ लवेड़े को क्या बोलते हैं मुझे कमेंट में बताना। दोस्तों, अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो मेरी आपसे गुजारिश है
कि मेरे चैनल को लाइक एंड शेयर करना। जो दोस्त मेरे चैनल पर निरंतर बने हुए हैं उनका मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। और इन्हीं शब्दों के साथ मैं वीडियो को समाप्त करता हूँ। जय हिंद।